हमारी इस विश्व ब्रह्मांड में एक ऐसी ग्रह है जहां पर पानी की नहीं काश की बारिश होते हैं। इसके बारे में जानने के बाद वैज्ञानिक भी हैरान हो गया था। आखिर यहाँ पर पानी के बदले काश की बारिश क्यों होते हैं? तो आइए जानते हैं इसकी असली कहानी। तो देखो, इस ग्रह का नाम है HD 189733b नाम का। इस ग्रह में पानी के बदले काश की बारिश होते हैं और इस ग्रह का जो कुल तापमान गर्मी 900 से लेकर 1200 डिग्री सेल्सियस तक इसका गर्मी रहते हैं और इस ग्रहों का जो एयर प्रेशर है वो लगभग 8000 किलोमीटर प्रति घंटे चलते रहते हैं। इसीलिए ये ग्रह बहुत ही ज्यादा खतरनाक और बहुत ही ज्यादा दिलचस्प है। वैसे आपको इस ग्रह के बारे में पहले पता थी या नहीं, कमेंट में जरूर बताइएगा।